पानी के अंदर मिली चौंकाने वाली चीजें। नंबर 3, ये स्कूबा डाइवर जिस क्रीचर को इशारा करके बाहर बुला रहा है वो एक ऑक्टोपस है जो इसके हाथ पर आकर बैठ जाता है और इन दोनों की दोस्ती काफी पुरानी है। नंबर 2, ये हाथी जब नदी से पानी पी रहा था तो मगरमच्छ इसकी सूंड को पकड़ लेता है तो हाथी से पानी में पटक देता है और इसके ऊपर पैर रखकर अपनी सूंड छुड़ा लेता है। नंबर 1, नदी किनारे एक क्रीचर अपना सिर बाहर निकालकर बैठा हुआ था जिसे ये उंगली दिखाकर बाहर निकालता है और खाने के लिए इसे पकड़ लेता है और ये एक ईल है।